وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرًا ونذيرًا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم فإن خير الأمور عواسمها وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا میرے اسلامی بھائیوں اور بہنوں, چھوٹے بچوں, تمام تعریفیں اللہ تعالیٰ کے لیے ہیں جو ہم تمام کا خالق ہے, مالک ہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ہم سب کو پیدا فرمایا اور ساتھ ساتھ ہماری روزی روٹی کے اسباب بھی پیدا فرما دیے. جب ہم ماں کے پیٹ میں تھے تو ماں کے پیٹ کے اندر ہمیں دودھ ملتا تھا, ناف کے رگ سے اللہ تعالیٰ ہمیں پیٹ میں غذا دیتا تھا. 6 مہینے, 5 مہینے, 7 مہینے بچہ ماں کے پیٹ میں بڑھتا جاتا ہے, ایک رگ سے. جب وہ باہر آتا ہے تو وہ ایک راستہ 2 راستوں میں بدل جاتا ہے, ماں کے 2 چھاتیوں سے وہ دودھ پیتا ہے. اللہ کے کرم میں کمی تو نہیں آئی, زیادہ ہو گیا. اور جب وہ دودھ چھوڑتا ہے تو اور بھی دال, دلیا, چاول سیریلک کے روپ میں, ہارلکس کے روپ میں, پتہ نہیں کیا کیا کھاتا ہے اللہ تعالیٰ اس بچے کو کھلاتے ہیں. یہاں تک کہ تنومن ماں باپ سکڑ جاتے ہیں, ماشاء اللہ بچہ اتنا لمبا ماں باپ کے سامنے کھڑا ہوتا تو لگتا ہے کہ یہ بچہ ہے, یہ باپ ہے. آج کے بچے ویسے ہی, ہم اپنے بچوں کے ساتھ کھڑے ہوتے ہیں تو وہ ہمارے سر پہ ہاتھ رکھتے ہیں, ابا آپ اتنے ہیں, ہم اتنے بڑے ہو گئے, ماشاء اللہ آپ بڑے ہوں. باپ کی دعا یہی ہے کہ آپ بڑے ہوں, خوب پلے پھولیں. تو یہ اللہ کا کرم ہے جو اللہ تعالیٰ نے انسانوں کی روزی روٹی کا بندوبست کر دیا. ماں باپ سکڑتے جاتے ہیں, بچے پھلتے پھولتے جاتے ہیں, بچے بڑے بڑے طاقتور تنومند ہوتے جاتے ہیں. تو اس کا مطلب یہ نہیں ہوگا کہ ماں باپ کو آپ نیچی نگاہ سے دیکھیں, ارے باپ میرے سامنے اتنا چھوٹا سا لگتا ہے. تو باپ بھلے چھوٹا سا لگے لیکن وہ تو آپ کا باپ ہے, جنت کا درمیانی دروازہ ہے. اس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے کہا فَلَا تَقُلَّهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرُهُمَا, ماں باپ کے سامنے آپ زور سے بات نہ کریں, اف نہ کہیں, جھڑکی نہ دیں. وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا, آپ نرم گفتگو ان کے سامنے کریں, اس لیے کہ وہ میرے آپ کے ماں باپ ہیں. بہرکیف اللہ تبارک و تعالی انسان کی معیشت روزی روٹی کا بندوبست دنیا میں کر دیتا ہے. جتنے میرے ساتھ بیٹھے ہیں یا جتنے میری آواز سن رہے ہیں, سب کو خواہش ہے کہ میں مالدار بن جاؤں. مجھے بھی, آپ ہی نہیں سمجھیں کہ شیخ صاحب کو نہیں, مجھے بھی, ہم انسان ہیں, میں بھی خواہش کرتا ہوں کہ میں ایک خاص گھر والا بن جاؤں. ہاں میرے پاس ایک چھوٹی گاڑی ہے, بڑی ہی گاڑی ہو, ہاں بلٹ ہو, 3.5 لاکھ 4 لاکھ میں ملتی ہے, میں بھی خواہش کرتا ہوں, آپ بھی خواہش کرتے ہیں. چھوٹی گاڑی چلانے والا, بلٹ کی, بلٹ چلانے والا کار کی, ہاں کرائے گھر میں رہنے والا خاص گھر کی, خاص گھر میں رہنے والا محل کی, یہ انسانی فطرت ہے, یہ انسانی فطرت ہے. وَتُحِبُّونَ الْمَالَ حُبًّا جَمًّا, تم لوگ مال سے بڑا پیار کرتے ہو, تمہیں مال سے بڑی محبت ہے. تو ہر کوئی چاہتا ہے کہ میں مالدار بنوں, میرے پاس مال ہو جائے.
चलिए जुमे की इस खुतबे में हम देखते हैं कि क्या शरीयत ने इसकी भी कोई रास्ता बतलाया है कि हम सब मालदार बन जाएं। शरीयत में ऐसा भी कोई दवा है? मैं कोई पीर और फ़कीर नहीं कि आपको तावीज़ दे दूं कि आप मालदार बन जाएं। यहाँ पिरामिड में एक साहब हैं, लोगों को मालदार बनाते बनाते जो लोग उनके पास गए वो गरीब हो गए, वो मालदार हो गए। वो पीर साहब मालदार हो गए, जो लोग वहाँ उस दर पे जाते थे मालदार बनने का नुस्खा लेने के लिए वो लोग गरीब हो गए। हाँ, जाते जाते वो लोग गरीब हो गए। ये तो ऐसा नहीं। शरीयत क्या बताती है? हम लोग देखते हैं कि शरीयत के पास ऐसा कोई नुस्खा है, शरीयत में ऐसी कुछ बात है, शरीयत ऐसा कोई इलाज हमको बताती है कि हमारी मईशत बेहतर हो जाए, हमारी रोज़ी रोटी अच्छी हो जाए, हम मालदार हो जाएं, किसी के मोहताज न बने, किसी के दर के मोहताज न बने, किसी के सामने हाथ न फैलाएं। अल्लाह की कसम ये सबसे बड़ी दौलत है। आप किसी के मोहताज न बने, बेनियाज हो जाएं, बेनियाज हो जाएं। अलगिना गिना नफ्स, मालदारी नफ्स की मालदारी, आपका दिल मालदार हो। आपको देख कर, जैसे अल्लामा इकबाल ने कहा, वो कहा कि फ़कीर को देखकर मालदार डरता था, फ़कीर की गिना को देखकर मालदार डरता था कि मैं इसको दूँ तो कहीं नाराज़ तो नहीं हो जाएगा, वो तो मांगता तो नहीं था। बहरकैफ़, एक पांच बातें मुझे आपसे आज की इस जुमे के खुतबे में कहनी थी। सबसे पहली चीज़ रिस्क। रिस्क आयत मिन आयातिल्लाह अज़्ज़ा व जल्ल, अल्लाह ताला की निशानियों में से एक निशानी है। रिस्क अल्लाह ताला की कुदरत की निशानियों में से एक निशानी है। अल्लाह ताला ने कुरान मजीद की कई आयतों में ये बात कह दी है। मैंने सूरत इसरा आयत नंबर 70 आपके सामने तिलावत की। वलकद करमना बनी आदम व हमलनाहुम फिल बर वल बहर व रज़क़नाहुम मिन अत्तय्यिबात, हमने रिस्क दिया। अल्लाह क्या कह रहे हैं? हमने रिस्क दिया आप लोगों को अच्छी अच्छी चीज़ों से, तय्यिबात से। यह और बात है कि इंसान अच्छी चीज़ों को छोड़कर बुरी चीज़ें खाता है। अल्लाह ताला ने पाक चीज़ें आपको दी। वरज़क़नाहुम मिन अत्तय्यिबात वफ़ज़लनाहुम अला कथीरिन मिम्मन खलक़ना तफ़दीला, और हमने आपको दूसरी बहुत सारी मखलूक़ात में से अच्छी अच्छी और बहुत सारी मखलूक़ात में आपको फ़ज़ीलत दी। वल्लाहु फ़ज़्ज़ल बअज़कुम अला बअज़िन फिर रिस्क, अल्लाह ताला है जो रिस्क में बास को बास पर फ़ज़ीलत देता है। जैसे हम ईमान में इक्वल नहीं हैं, हम रिस्क में भी इक्वल नहीं। आप रत्ती बड़को हैं, मैं ज़रा रत्ती कम हूँ, मैं रत्ती बड़को, मेरे से कोई कम ज़्यादा है, सब इक्वल नहीं। सब के पास दौलत एक ही शक्ल में नहीं, यह अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में कह दिया है। तो लेकिन इस बात का ये मतलब नहीं है कि अल्लाह किसी को दौलत दे दिया है तो वह अल्लाह का महबूब है, अल्लाह ने किसी को फ़कीर बना दिया है तो अल्लाह उससे नाराज़ है, ये इसकी गारंटी हरगिज़ नहीं। अल्लाह ताला दौलत देता है आज़माने के लिए, आज़माने के लिए। किसी को मोहताज और फ़कीर बनाता है तो उसकी सब्र की पैमाइश की जाती है, उसके सब्र को देखा जाता है, और सब्र देखकर देखा जाता है कि वो कितना सब्र करता है। बहरकैफ़, पहली बात आपके सामने हमने बता दी कि रिस्क कुदरत की एक निशानी है, किसी को ज़्यादा मिलती है, किसी को कम मिलती है। लेकिन रिस्क बढ़ाने के तरीक़े आपको कुरान और हदीस में बताए गए। दूसरी बात, कसरतुल माल बिफ़ज़लिल्लाह अज़्ज़ा वजल, माल अगर बढ़ता है, आपके पास पैसे ज़्यादा हैं, तो ये अल्लाह ताला का फ़ज़ल है। गुज़श्ता महीने किसी या इसी महीने में मैंने क़ारून के बारे में आपको मैंने जुमे का खुतबा दिया था, तो अल्लाह ताला ने उसे जो माल दिया था वो अल्लाह का फ़ज़ल नहीं था, वो अल्लाह की आजमाइश थी। काफिर को जो माल दिया जाता है वो अल्लाह ताला आजमाइश के तौर पर देता है कि वो सुधर जाए, नेमतें उस लिहाज से मिलती हैं। अल्लाह ताला ने इसीलिए कहा, अहुम यक्सिमून रहमत रब्बिक नहनु क़समना बैनहुम मईशतहुम, अल्लाह ताला तकसीम करते हैं सब, आपको जो भी पैसा अल्लाह ने दिया है अल्लाह की तकसीम से मिला है, मुझे जो पैसा मिला है अल्लाह की तकसीम से मिला है, अल्लाह ने बांटा है, सबको बांटा है। आप अगर एतराज़ करते हैं तो अल्लाह की तकसीम पर एतराज़ करते हैं।
तो अल्लाह तबारक उतारा किसी को बढ़कर देता है तो ये अल्लाह का फजल है, अगर किसी को कम देता है तो ये अल्लाह ताला का आदल है, उसकी हिकमत है कि क्यों अल्लाह ताला ने मुझे कम दिया उसे बड़ा कर दिया। तो दूसरी बात जो मैंने आपके सामने कही, कसरतुल माल, माल किसी को बढ़ के मिलता है तो ये अल्लाह ताला की फजल है। बाद में अल्लाह ताला ने एक बात कही, वलौ बसतल्लाहु रिज़्क़ लिइबादिही लबगौ फिल अर्द, अगर अल्लाह ज़मीन में सौप को दौलत दे देता तो ये ज़मीन में बागी बन जाते। क्या हो जाते? ज़मीन में बागी बन जाते। जैसे आप देख रहे हैं न्यूज़ में, करोड़ों रुपए की गाड़ी लेके जा रहा है, किसी को मार दे रहा है, कोई पकड़ने वाला नहीं है, वह ब्लड सैंपल से लेके पूरा केस बदल जा रहा है, लाखों रुपए की रिश्वत दी जा रही, केस बदल जा रहा है, दो लोगों का खून हो रहा है, और सज़ा क्या मिल रही है? आप एक मज़मून लिख दें 300 वर्ड्स का कि एक्सीडेंट का नुकसान क्या है, आप बेल मिल जाएगा। बोला लबगौ फिल अर्ज, अगर अल्लाह सबको दौलत दे देगा तो सारे बागी हो जाएंगे, कोई अल्लाह अल्लाह नहीं करेगा, कोई कौन बैठेगा यहाँ, कौन अल्लाह को याद करेगा। वलौ बसतल्लाहु रिज़्क़ लिइबादिही लबगौ फिल अर्ज। दूसरी चीज़ आपके समझ में आई कि ज़्यादा माल अल्लाह ताला किसी को देता है तो वह अल्लाह ताला का फ़ज़ल है। अल्लाह ताला ने सहाबा इकराम को भी दिया, सहाबा इकराम ने उसका सही इस्तेमाल किया, अल्लाह ताला ने उनको तौफीक दी, उन्होंने उस पैसे से जन्नत खरीदा। तीसरी बात, अल-अमल मिन असबाबिर रिस्क। बहुत सारे लोग कहते हैं कि मेरी ज़िंदगी में बरकत नहीं है, मैं कुछ नहीं कर पा रहा हूँ, लेकिन याद रख लेना चाहिए, काम काज करना, जॉब करना, मजदूरी करना, कारोबार करना, ये रिस्क के असबाब में से है, सारा रिस्क इस पर डिपेंड नहीं। अगर कोई जॉबलेस है तो इसका मतलब ये नहीं कि वो कुछ कमा नहीं सकेगा। दो चीज़ें आपके पास हैं, एक मेहनत है और एक अल्लाह का फजल है। मेहनत के साथ साथ अल्लाह का फजल भी होना चाहिए। आपने 50 लाख रुपए खर्च किए, बड़ी सी दुकान खोली, लेकिन साथ क्या होना चाहिए? अल्लाह का फजल भी होना चाहिए। उस दुकान के चलने के लिए क्या होना चाहिए? अल्लाह का करम भी होना चाहिए, अल्लाह का फजल भी होना चाहिए। आपने अरे इतना इन्वेस्ट किया, मैं 50 लाख, इतने 80 लाख खर्च किए, दुकान चलती नहीं है, तो यहाँ एक चीज़ तो मौजूद है, आप मेहनत कर रहे हैं, पैसा लगाया है, लेकिन साथ साथ अल्लाह के करम और फजल की भी मुतलाशी। अल्लाह ताला से दुआ करें, जो रास्ते अल्लाह ताला ने बतलाए हैं उन रास्तों को दुआ करें। लिअन अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मेहनत करो, नौजवानों से कहा गया कि मेहनत करो, जाओ। मैं हमेशा बताता हूँ, कभी साहूकार पेट में जाता हूँ तो सारी दुकानों में जो लोग मिलते हैं अक्सर वही होते हैं, हमारे लोग बहुत कम होते हैं वहाँ दुकानों में काम करने वाले, हमारे बच्चे बहुत कम होते हैं, हमारे बच्चे बस यहाँ गलियों में इधर उधर घूमते रहते हैं। बोला कि जाओ आप मार्केट में निकलो, मेहनत करो, मेरे नबी ने कहा है, आपके नबी ने कहा है कि आदमी रस्सी संभाले, जंगल जाए, लकड़ियाँ काटे, लाकर बाजार में बेचे, ये बेहतर है कि किसी से मांगे वो दे ना दे, किसी से मांगता फिरे, भाई ज़रा 100 रुपये देते हैं, बाद में दे आओ। एक आदमी को एक दिन मांगेगा तो हफ्ते में 7 आदमियों से मांगता रहेगा। बोला कि अल्लाह के नबी ने कहा इससे बेहतर है कि तुम मेहनत करो, आज ना तो रस्सी है ना तो जंगल है, लेकिन मार्केट तो मौजूद है, आप जा सकते हैं, आपके पास पैसे नहीं हैं, किसी लारी से माल अनलोड तो कर सकते हो, अल्लाह ने इतनी ताकत तो दी है, तो 500, 400, 300 तो मिल जाते हैं अनलोडिंग के। आदमी किसी मार्केट में पहुंच जाए तो आदमी उतना तो कमा लेता है, मेहनत करने की ज़रूरत है। कहा कि मेहनत करो, अल्लाह ताला तुम्हारी रोज़ी रोटी में बरकत देगा। इसीलिए कहते हैं इब्ने तैमिया रहमतुल्लाह ने फरमाया मन रजा रिज़्क़ मिन गैरिल्लाह खदलहुल्लाह, जो आदमी किसी और से रिस्क की उम्मीद रखेगा, इससे मेरा पेट भरेगा, तो उसने अल्लाह ताला को उसने रुसवाई कर ली, वो रुसवा आदमी है, जलील आदमी है, जो अल्लाह ताला से नाउमीद है, अल्लाह ताला से उसे कोई उम्मीद नहीं है। रिस्क अल्लाह तबारक व ताला देते हैं,
इसीलिए कहते हैं कि सूरह ज़ारियात की आयत नंबर 22, वफिस समाई रिज़्क़ुकुम वमा तुअदून, ये आयत के बारे में वो कहते हैं कि जब ये आयत मैंने पढ़ी कि मेरा रिस्क आसमानों में है तो मैं मुतमईन हो गया। हम सब का रिस्क का है आसमानों में है, अल्लाह बांट कर देता है, तो आप मुतमईन हो जाएं। लेकिन मुतमईन होने का मतलब है कि आप मेहनत भी करें, बाज़ार में निकलें, मेहनत करें, मेहनत करें और अल्लाह ताला से फ़ज़ल मांगें, अल्लाह ताला से दुआ करें। अल्लाह ताला ने ख़ुद कहा फ़बतगू इंदल्लाहि रिस्क, अल्लाह के पास अपना रिस्क तलाश करो। कहाँ तलाश करते हो? अल्लाह के पास अपना रिस्क तलाश करो, ये कुरान मजीद की आयतें हैं। और साथ साथ अल्लाह से अच्छी उम्मीद रखो। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अन इंदा वन्नी अब्दी भी, मेरा बंदा मेरे साथ जैसे गुमान करता है मैं उसके साथ वैसे पेश आता हूँ। तीसरी चीज़ मैंने आपके सामने बताई कि मेहनत करना, काम करना, मजदूरी करना, जॉब करना, ये रिस्क के असबाब में से हैं। आप घर बैठे रहें तो सीधा रिस्क आपको ढूंढते हुए नहीं आएगा, हाँ अल्लाह का कर्म हो तो आ सकता है, लेकिन मेहनत ये एक सबब है, इसे आप सबब इख्तियार करें। एक और चीज़ जिसके बारे में इन्होंने कहा अत्तवक्कुल अलल्लाह फिर रिस्क, रिस्क के मामले में अल्लाह ताला पर भरोसा रखें। रिस्क किसे कहते हैं? खाना, पानी, बीवी, बच्चे, ये भी रिस्क हैं, बच्चे भी रिस्क हैं और नेक बीवी भी रिस्क है, अल्लाह ताला पर भरोसा करें। तो इसीलिए कहते हैं खज़ाइनुल अर्ज़ बियदिही वहदा, सारे खजाने अकेले अल्लाह ताला के हाथ में हैं और अल्लाह ताला के हाथ से अल्लाह खर्च कर रहे हैं, दिन रात अल्लाह ताला दे रहे हैं। अरअयतुम, अरअयतुम मा अनफक मुंदु खलक़स समावाति वल अर्ध, क्या आप लोगों ने नहीं देखा कि अल्लाह ने आसमान और ज़मीन पैदा करने के बाद से कितना खर्च किया है, कितने लोगों को दिया है? क्या वो अल्लाह आपको नहीं देगा? आप अकेले ही दुनिया में रह गए हैं कि अल्लाह आपको ना दे? अल्लाह तो दिन रात दे रहा है, दिन रात दे रहा है। फ़इन्नहू, अल्लाह ताला के हाथ में जो कम जो है वो कम नहीं होता है। अल्लाह ताला ने वो बात भी सूरतुन नहल आया नंबर 96, अल्लाह ताला ने बता दिया मा इंदकुम यन्फुद वमा इंदल्लाहि बाक, तुम्हारे पास जो है वो ख़त्म हो जाएगा, अल्लाह के पास जो है वो बाकी रहने वाला है। सुना आपने कुरान ने क्या कहा? सुना आपने? अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। अल्लाह तबारक व तआला कहते हैं मा इंदकुम यन्फुद, तुम्हारे हाथ में जो है वो ख़त्म हो जाएगा, वमा इंदल्लाहि बाक, जितने मेरे सामने बैठे हैं आप आइडिया लगा लें कितनी प्रॉपर्टी आपकी है, कितने खाएंगे, आपकी नस्ल, आपके बच्चे, आपके पोते, पड़पोते कहाँ तक चलेगा? आपके पास खारून का ख़जाना थोड़ो ना है, हाँ जो है आप खा सकेंगे, लेकिन अल्लाह के पास है वो बाकी रहेगा। अल्लाह ताला से मांगो हिबातुम मिनल्लाहि लिइबादिह, अल्लाह ताला बंदों को क्या क्या देता है, कितनी चीज़ें देता है। उन्होंने कहा वदरबल्लाहु मसलन क़रियतन कानत आमिनतन मुतमइन्नतन यातीहा रिज़्क़ुहा मिन कुल्ली मकानिन फकफरत बिअनअमिल्लाह फअज़ाक़हल्लाहु लिबासल जुई वल ख़ौफ़। अल्लाह ताला ने एक बस्ती की मिसाल बयान की, बस्ती में हमने बहुत दौलत और नेमत दी थी, इससे अच्छा था कि वो लोग अल्लाह को याद करते। फकफरत बिअनअमिल्लाह, अल्लाह ताला की नेमतों का उन्होंने इनकार किया तो हमने उस बस्ती को तबाह व ताराज कर दिया। मैं सारे लोगों से कहूँगा, नौजवानों से कहूँगा कि अल्लाह ने दौलत दी है तो अच्छे अच्छे आइडिया दिमाग में लाओ। अभी कुर्बानी का महीना आ रहा है, ईद का दिन आ रहा है, तो जानवर ख़रीदने का प्लान करो अभी से, हाँ शादियों के खर्च कम से कम करो, इसराफ, फजूल खर्ची, अय्याशी, इसमें पैसा मत खर्च करो, ये अल्लाह ताला की नेमतों का कुफ्र है, इससे अल्लाह ताला का अज़ाब आ जाता है। शादी कैसे भी हो जाती, शादी सीधी शादी करो ताकि अल्लाह ताला की रहमत बाकी रहे। वमन हय्यूब,
अल्लाह तबारक ताला ने अय्यूब अलैहिस्सलाम को एक ज़माने तक आजमाया। जब आजमाइश ख़त्म हुई, नहाने गए बाथरूम में तो क्या झड़ रहे थे? सोने के चिड्डे, हाँ, सुनने के गोल्ड के चिड्डे, वैसा बोले समझ में आना, सोने का तो सोना समझें, हाँ, गोल्ड के चिड्डे झड़ रहे थे। तो उन्होंने उठाकर समेटना शुरू कर दिया। तो अल्लाह ने पूछा, अय्यूब मैंने तुम्हें क्या क्या दिए, ये भी नहीं छोड़ते? बोला, अल्लाह तू दे रहा तो छोड़ो क्यों, अल्लाह तू दे रहा है तो मैं क्यों छोड़ूं, जब तू दे रहा है तो मैं समेट रहा हूँ, समेट लो। अल्लाह ताला जब दे रहा है, अच्छी आमदनी हो रही है तो समेटो, समेटने में कोई गलती नहीं। लेकिन जब खर्च करो तो अल्लाह ने जहाँ खर्च करने को कहा वहाँ खर्च करो। अब ऐसा नहीं कि माले मुफत दर घसीट, अब माले मुफत आ रहा है, कारोबार में फ़ायदा आ रहा है तो ले रहे हो और अपनी मर्जी से खर्च कर रहे हो, ऐसा मत करो। देखिए, वह अल्लाह ताला ने दाऊद अलैहिस्सलाम के लिए लोहे को नरम कर दिया, मोम की तरह कर दिया, वसखरना, और पहाड़ों को उनके लिए मुसखर कर दिया। कैसी कैसी नेमतें अल्लाह ताला ने दी। वअल्लमा सुलेमान मंतिकत तैर, सुलेमान अलैहिस्सलाम को परिंदों की ज़बान सिखा दी। या अल्लाह कैसी नेमतें थी। और कहते हैं वहादा अताउना फमनुन अव अमसिक बगैर हिसाब। और मरियम, मरियम औरत हैं, हाँ, मुसल्ले में बैठी हैं, लेकिन अल्लाह ताला ने उनके बारे में, वहाँ अल्लाह ने उनका रिज़्क पहुँचा दिया। मरियम जिस मुसल्ले पे नमाज पढ़ती थी, वहाँ फ्रूट आ गए जन्नत से। देखा, अगर आदमी की नियत खालिस हो तो अल्लाह ताला एक औरत को उसके मुसल्ले पर भी रिज़्क पहुँचा सकता है जिस मुसल्ले में वो नमाज पढ़ती है, लेकिन मेहनत की ज़रूरत है। आप बोलेंगे, यही मरियम जब डिलीवरी हो जाती है, एक औरत डिलीवरी होने के बाद कितनी कमज़ोर होती है, हाँ, उठ नहीं सकती, उसकी माँ या उसकी सास कोई भी उसकी खिदमत करती है। लेकिन उसी मरियम से कहा जा रहा, वहुज़ी इलैकी बिजिज़ई नखला तुसाक़ित अलैकी रुतबन जनिया फ़कुली वश्रबी वक़र्री ऐनन फ़इम्मा तरइन्ना मिनल बशरी अहदा फ़कुली इन्नी नज़रतु लिर्रहमान सौमन फ़लन उकल्लिमल यौम इंसिया। मरियम देखो, ऐसा करो, ये जो खजूर का दरख्त है, इस खजूर के दरख्त को पकड़ के हिलाओ, खजूर गिरेंगे। औरत कमज़ोर है, हाँ, औरत कमज़ोर है, उसका हमल का वक्त, वज़ह हमल का वक्त बिल्कुल करीब है, अभी बच्चा जन्म दे, कहा कि, लेकिन कहा कि डरो नहीं, खजूर का दरख्त पकड़ के हिलाओ। 10 मर्द लगेंगे खजूर का दरख्त हिलाने में, वो कमज़ोर औरत हिला नहीं सकती। आप ऐसा नहीं बोल सकते, अल्लाह कैसा बोले कुरान में हलाओ, बोल को औरत हिला नहीं सकती ना। अल्लाह कह रहे हैं कि, हम कह रहे हैं कि हलाओ, हम, अल्लाह ताला अलीम और ख़बीर है, अल्लाह ताला को पता है कि वो नहीं हलेगा, लेकिन उठो, हरकत करो, हरकत करो, ऊपर से खजूर गिराने की जिम्मेदारी अल्लाह की। आप ऐसा मत सोचो मैं ये बिज़नेस नहीं कर सकता, इसमें प्रॉफिट नहीं आता। अरे पहले ये कदम बढ़ाओ तो सही, अरे कुछ हरकत करो तो सही। अल्लाह ताला का वादा है, अल्लाह ने मरियम के लिए मीठे मीठे खजूर गिरा दिए, तो अल्लाह तुम्हें निवाला क्यों नहीं दे सकता है? तुम हरकत तो करो, उठो अपनी जगह से, उठो अल्लाह पर तवक्कुल करो, कमाने की फिक्र करो, देखो अल्लाह ताला तुम्हारी ज़िंदगी कैसे बदलता है, कैसे तुम्हारे रिस्क में खैर व बरकत आती है। अल्लाह ताला ने यह भी कहा कि ये सिर्फ अम्बिया के साथ नहीं था, इंसानों के साथ नहीं था। वकअय्यिम मिन दाबतिल्ला तहमिलु रिज़्क़हा अल्लाह यरज़ुक़ुहा। अरे इंसान तो इंसान, चरिंद, परिंद, जानवर, कीड़े मकोड़े, चींटी, ये सारों को अल्लाह ताला रिस्क देता है। जिन चींटियों को अल्लाह रिस्क देता है, वो तुम्हें प्यासा कैसे रखेगा, वो तुम्हें भूखा कैसे रखेगा? अल्लाह ताला ज़रूर तुम्हें देगा, लेकिन शर्त है कि तुम अपनी जगह से हरकत करो। अल्लाह तबारक ताला ने इसीलिए जगह जगह अल्लाह तबारक ताला ने फरमा दिया, या अय्युहन्नास उज़्कुरु निअमतल्लाहि अलैकुम हल मिन खालिक़िन गैरुल्लाह यरज़ुकुकुम मिनस्समाई वल अर्ध। लेकिन हमेशा याद रखो अल्लाह की नेमतों को, याद रखो, ये जो कपड़ा तुम पहने हो, ये जो खाने का निवाला जो तुम्हारे मुँह में जाता है, ये जो गाड़ी तुम इस्तेमाल करते हो, ये सब अल्लाह की नेमतें, शुक्र करो।
अल्लाह ये जो कपड़े हैं जिससे मेरा तन ढंकता है, मेरा जिस्म छुपता है, अगर इसके ताल्लुक तू महशर में पूछ ले तो मैं क्या जवाब दूँ? इन निवालों के इवज जो मेरे मुंह में जाते हैं, ये पानी, ठंडे पानी का घोंट जो मेरे मुंह में जाता है, इसके इवज तू कल महशर में पूछ ले तो मैं क्या जवाब दूँ? अल्लाह ताला ने कहा, रब्बुनल्लज़ी आता कुल्ल शय, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा सूरह तुहा आयत नंबर 15, रब्बुनल्लज़ी आता, मेरा रब है जिसने सारी चीज़ें मुझे अता की। कोई खबर वाला, कोई दरगाह वाला, कोई पीर फकीर, कोई मुजावर, कोई वली, कोई आपको अदा नहीं कर सकता। अता किसने किया है? वो रब ने अता किया है। रब्बुनल्लज़ी आता कुल्ल शय, नादान है वो लोग जो खबरों पर जाते हैं, दरगाहों पर जाते हैं, वहाँ जाकर दरगाहों से मांगते हैं, खबरों से मांगते हैं। मूसा अलैहिस्सलाम कह रहे हैं, रब्बुनल्लज़ी आता कुल्ल शयइन खलक़हु थुम्मा हदा। इसी तरह मरियम ने भी कहा, इन्नल्लाह यरज़ुक, सूरत मरियम में अल्लाह ताला ने जिक्र किया, इन्नल्लाह यरज़ुक मन यशाउ बिगैर हिसाब, अल्लाह ताला जिसे चाहता है बग़ैर हिसाब के देता है। हसन बसरी रहमहुल्लाह फरमाते हैं, लम्मा अलिमत अन्न रिस्की लन याकुलहु गैरह इत्मअन्न क़ल्बी। हसन बसरी रहमहुल्लाह ने फरमाया कि जब मैंने कहा, जब मैंने समझ लिया कि मेरा रिस्क कोई और नहीं खाएगा, तो मेरा दिल मुतमईन हो गया। अल्लाह ने जो रिस्क मेरे लिए पैदा किया है वह आपके मुँह में नहीं जाएगा, आपके लिए जो अल्लाह ने पैदा किया वो मेरे पास नहीं आएगा। इसीलिए कहते हैं एक और चीज़, अद्दुआ बिकथरतिल माल, अद्दुआ बिकथरतिल माल, माल बढ़ाने के लिए क्या करना चाहिए? बोला कि मेरी रोज़ी रोटी तंग है, मैं चाहता हूँ कि मैं इसमें कुछ अल्लाह से दुआ करूँ कि मेरा माल बढ़े। तो कहा कि आप अल्लाह से दुआ करें, मैं दुआ करूँ, अल्लाह ताला से दुआ करूँ। क्यों दुआ करूँ? अल्लाह ने सूरतुन निसा आयत नंबर 32 में अल्लाह ताला ने कह दिया, वसअलुल्लाह मिन फ़ज़ले, अल्लाह से उसका फ़ज़ल मांगो। आपने कभी मांगा है? आप नमाज के बाद दुआ करते हैं तो मेरी फ़िक्र होती है कि जैसे ही सलाम फेरें फ़ौरन भागूं, जैसे कोई पंजरे में आपको पकड़ के रखे थे। आप ऐसे भागते हैं कि लगता है कि आप ज़बरदस्ती बिठाए गए, जबकि अल्लाह कह रहे हैं वसअलुल्लाह मिन फ़ज़ले। अरे भैया बैठो, अल्लाह से उसका फ़ज़ल मांगो। अल्लाह देने को तैयार है तो मांगने को तैयार नहीं। वसअलुल्लाह मिन फ़ज़ले, अल्लाह से उसका फ़ज़ल मांगो। क्या क्या मांगो? कहा कि अल्लुक़मत वल किस्वा, जो निवाला तुम खाते हो, जो तुम पहनते हो। अल्लाह ताला ने हदीस कुदसी में ही बात कही, या इबादी कुल्लुकुम जाया, आए मेरे बंदो तुम सब भूखे हो, आए मेरे बंदो तुम सब भूखे हो, इल्ला मन अतअमतो, मगर वो जिसको मैंने निवाला दिया वही खाना खाएगा। या इबादी कुल्लुकुम आर, आए मेरे बंदो तुम सब नंगे हो, इल्ला मन कसौतो, मगर वो जिसको मैंने कपड़े पहनाए हैं। अल्लाह से मांगो ना, अल्लाह से मांगो, अल्लाह का हुक्म है। अगर तुम मांगो ना मिले तो तुम कहो, अल्लाह तेरा तो वादा था, तूने कुरान में वादा किया था कि तू देगा, तेरा फजल मिलेगा, मैंने मांगा है, तू दे क्यों नहीं रहा है? अगर अल्लाह नहीं देता है तो क्यों नहीं देता है, वो उसकी हिकमत जानती। अगर किसी को अल्लाह गरीब बनाता है, बार बार मस्जिद आएगा, अल्लाह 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 बोलेगा। अगर किसी को 5 लाख रुपये माहाना किराया आता हो तो थोड़ा ना आएगा, आएगा तो नमाज में आएगा, थोड़े ना उसे बुला, नहीं मुझे, आई एम वेल सेटल्ड, मुझे किसी बात की फिक्र नहीं है, मैं तो बिल्कुल आसुदा हूँ। लेकिन उस वक्त भी वो अल्लाह का मोहताज है। पैसे हैं तो सेहत का मोहताज है, सेहत है तो पैसों का मोहताज है, सारी चीज़ें हैं तो ज़िंदगी में सुकून का मोहताज है। किसी पल अल्लाह ताला से बेनियाज हम नहीं हैं। अंतुमुल फुकरा इलल्लाह, तुम सब अल्लाह ताला की मोहताज हो। वल्लाहुल गनी, अल्लाह ताला है जो गनी है। ठीक है, ईसा अलैहिस्सलाम, उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ किया, वरज़ुक़ना व अंत खैरुर राज़िक़ीन, या अल्लाह हमको रिज़्क अता फरमा, तो बेहतरीन रिज़्क अता करने वाला है। हम लोग क्या करते हैं, वो अच्छा बोर्ड बना को घर के ऊपर ऐसा लगा लेते हैं,
वरज़ुक़ना वअंत खैरुर राज़िक़ीन। दो तीन आयता हम ना मालूम हैं, इन्ना अल्लाह यरज़ुक़ु मन यशाउ बिग़, इनको भी मालूम नहीं वो क्या लिखा है, कभी पढ़े नहीं, लेकिन वो बना लिए बोर्ड वो घर के सामने दुकान के सामने। अल्लाह इसलिए बता रहे भाई पढ़ो, पढ़ के अल्लाह से मांगो, अल्लाह मुझे रिज़्क दे, बेहिसाब रिज़्क दे, या अल्लाह मेरे रिज़्क में बरकत दे। ईसा अलैहिस्सलाम ने मांगा, अम्बिया ने मांगा है, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दुआ बतलाई है, अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफिआ, या अल्लाह नफा बख्श इल्म मैं चाहता हूँ, हाँ व रिज़्क़न तय्यिबा, या अल्लाह मैं अच्छा सा रिज़्क चाहता हूँ। दोस्तों ये दुआएँ हमारे लिए, हम अल्लाह ताला से दुआ करें। मैं चाहता हूँ कि जितने मेरे भाई हैं सब के सब ऐसे हो जाएं कि आपके मातहती में 100 ख़ानदान पलें, 100 ख़ानदान की किफ़ालत आप करें, 100 यतीम बच्चों की किफ़ालत आप करें, बेवाओं की किफ़ालत आप करें, इतना रिस्क अल्लाह ताला आपको दे। जब आप दो सजदों के बीच में जाते हैं तो अल्लाह ताला से दुआ करते हैं, अल्लाहुम्मग़फिरली, अल्लाहुम्मग़फिरली, वरहमनी, वहदीनी, वआफिनी, वरज़ुक़नी, या अल्लाह ताला मुझे रिस्क अता फरमा। कभी आपने दुआ पढ़ी दो सजदों के बीच में? दो सजदों के बीच में आप जाते हैं तो अल्लाह ताला से दुआ मांगते हैं। ठीक है, कुछ चीज़ें हैं, मेरे पास सिर्फ 5 मिनट का टाइम है, वैसे 1:15 बजे ख़त्म हो जाता है, 1-5 मिनट में बताऊँगा कुछ चीज़ें हैं जिससे हम अपने रिस्क को हम बढ़ा सकते हैं। क्या क्या चीज़ें हैं? अबू दरदा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु कहते हैं, सलाहुल मईशा मिन सलाहुद्दीन, रोज़ी कब अच्छी होती है? जब दीन अच्छा, आप दीन में परफेक्ट हैं, आपकी रोज़ी रोटी परफेक्ट हो जाएगी। वसलाहुद्दीन मिन सलाहिल अक्ल वबिता युर्ज़कुल अक्ल, इताअत और अल्लाह ताला की बंदगी की वजह से आदमी अल्लाह ताला को, अल्लाह ताला आदमी को रिस्क देता है। आप अल्लाह ताला की बंदगी में जितने पक्के हैं अल्लाह ताला आपकी रोज़ी रोटी में उतना बरकत देगा। ठीक है, कुछ चीज़ें उन्होंने बताया कि रोज़ी रोटी में बरकत का सबसे बड़ा ज़रिया तक़वा है, अल्लाह ताला ने कुरान में बता दिया, वमन यत्तक़िल्लाह यजअल लहु मखरजा, जो अल्लाह ताला से डरेगा तक़वे वाला रहेगा अल्लाह उसे छुपे दरवाज़ों से रिस्क देगा। तक़वे का मतलब क्या है? आप गुनाहों से बचते हुए चलें, अल्लाह से डरते हुए चलें, कुरान और हदीस पर अमल करें, ज़बान पर सच्चाई हो, अच्छा सोचें, बीवी बच्चों के साथ अच्छा रहें और ज़बान पर गलत बातें ना हो, तक़वा इख्तियार करें तो अल्लाह ताला आपकी रोज़ी रोटी में बरकत देगा। नंबर दो, इस्तिग़फ़ार करें, अल्लाहु अकबर, बार बार, जब भी मैं इस मेंबर पर खड़ा होता हूँ अक्सर कहता हूँ आप अस्तग़फ़िरुल्लाह पढ़ें, अस्तग़फ़िरुल्लाह। अगर अस्तग़फ़िरुल्लाह नहीं बोल सकते हैं तो उर्दू में बोलो, हमारी दखनी ज़बान में बोलो, या अल्लाह मुझे माफ़ कर डाल, या अल्लाह जो ख़ताएँ मैं करा हूँ या अल्लाह मुझे माफ़ कर डाल, वह अल्लाह फ़रगियोमी, या अल्लाह जो गलतियाँ मैंने की हैं या अल्लाह उन गलतियों को माफ़ कर दे, इसलिए कि गलतियाँ आपने की हैं, फरिश्तों ने लिखा है, अल्लाह ताला उस कोई चीज़ भूलने वाला नहीं है। आप बार बार इस्तिग़फ़ार करते रहें, आपकी रोज़ी रोटी में बरकत होगी। इसी तरह इसलिए कहते हैं कि आथारुल हसनाति वस्सय्यिआति अलल क़ुलूबि वल अबदान वल अमवाल, आदमी जो भी गलती करता है, गुनाह करता है, उसका असर उसके जिस्म पर होता है, उसके मालों पर होता है, उसके दिल पर होता है, उसके बदन पर होता है। जो भी मिस्टेक आप करते हैं, बुराई करते हैं, वो बेकार नहीं जाता, उसका इफ़ेक्ट आपके माल में, जिस्म में, दिल में ज़रूर होता है, इसलिए आप इस्तग़फ़ार करते रहें। तीसरी चीज़, नमाज की पाबंदी, नमाज की पाबंदी, ख़ासकर फजर की नमाज की पाबंदी करें, देखें आपकी रोज़ी में कैसे बरकत होती है। आप फजर की नमाज ना पढ़ें, बिस्तरों में सोते रहें 8 बजे तक और समझें कि मैं बड़ा मालदार बन जाऊं, तो ये उम्मीद बिल्कुल छोड़ दें, ये नहीं होने वाली बात। आप बन सकते हैं, बन भी सकते हैं, अल्लाह आपको वैसे देगा जैसे किसी काफिर को देता है, काफिर को देता है, एक ईमान वाले की तरह नहीं देगा। अल्लाह ताला ने वो भी कुरान में कह दिया, वअमुर अहलका बिस्सलाति वस्तबिर अलैहा, हाँ अपने घर वालों को हुक्म दो, सूरह तुहा आयत नंबर 132, हम तुम्हें रिस्क देंगे, अल्लाह ने कह दिया कि तुम नमाज पढ़ो, हम तुम्हें रिस्क देंगे, ये अल्लाह ताला का वादा है। इसी तरह चौथी चीज़, सदक़ा है, जैसे कुछ आपकी हालत है, जेब में 10 रुपये हैं, 1 रुपये सदक़ा करो, अल्लाह 100 रुपये देगा, सदक़ा करो,
من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا يا بنا آدم انفق ينفق عليك اے آدم کے بچے خرچ کر اللہ تجھ پر خرچ کرے گا. یہ مت سوچو کہ وہی خرچ کرے گا جس کے جیب بھر پیسے ہیں. آپ کی جیب میں 10 روپے ہیں یا آپ کی جیب میں 2 روپے ہیں تو 1 روپیہ خرچ کرنے کے آپ پابند ہیں کہ آپ خرچ کر دیجیے. نمبر 3 صلۃ الارحام. یا اللہ یہ سب سے بڑی چیز ہے جس میں ہم بڑے پیچھے ہیں. صلۃ الارحام کی انشپ رشتہ داروں کے ساتھ اچھا کیجیے. آج ہماری جو لڑائیاں ہیں خاندان کے ماموں کے بیٹے سے پھپھو کے بیٹے سے ساس سے سسر سے بیوی سے ہاں یہ لڑائیاں گھر کی برکت ختم کر دیتے ہیں. منہ کا نوالا چل جاتا ہے. ایک بار یہاں سے جانے کے بعد آرام سے گھر میں کھانا کھا لے کے کاغذ پین لے کے بیٹھیے کس سے آپ تکرار میں ہیں کس سے دوستی میں ہیں لسٹ لکھیے. جن جن سے آپ مشکل میں ہیں ان سے معافی چاہ لیجیے. دیکھیے آپ کا ریٹ کیسے بڑھتا ہے کیسے آپ کی روزی روٹی میں اللہ تعالیٰ برکت دیتے ہیں. حدیث میں آتا ہے من احب ان یبسط له فی رزقه وینسع له فی اجله فلیصل رحم. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی زندگی لمبی ہو اور نوالے میں برکت ہو تو آپ رشتہ داریوں کو جوڑیے صلہ رحمی کیجیے. اسی طرح ایک اور چیز جس کے بارے میں کہتے ہیں الصدق فی المعاملہ. آپ روزی روٹی میں برکت چاہتے ہیں تو لوگوں کے ساتھ جو لین دین کرتے ہیں اس میں سچ رہیں جھوٹی قسمیں نہیں کھائیں. بھائی دیندار آدمی بھائی دھوکہ نہیں دیتا بھائی دھوکہ دیتا نہیں دیتا نہیں بول کے دھوکہ دیتا. تو اسی لیے آج ہم لوگ اپنوں سے خریدنے ڈر لگتے ہیں غیروں سے خرید لیتے ہیں اپنوں سے خریدنے ڈر لگتا ہے. کہا کہ یہ ہمارا اسلامی شیوانی ہم مسلمان ہیں اپنے کاروبار میں لین دین میں پختہ پکے ہوں. دیکھو اللہ تعالیٰ آپ کو کیسے برکت دیتا ہے. تفریع حموم المسلمین وقضاء حوائجہم. اسی طرح ایک اور چیز اس کے بارے میں کہا کہ جس مسلمان پر بھی کوئی پریشانی آتی ہے تو آپ اٹھ کر کھڑے ہوں اس کا ساتھ دیں. دیکھیں اللہ تعالیٰ آپ کی روزی روٹی میں کیسے برکت دیتے ہیں. میں اللہ تعالیٰ سے امید رکھتا ہوں کہ جو باتیں میں نے آپ کے سامنے کہی ہیں ان باتوں کو آپ یاد رکھیں گے اس پر عمل کرنا شروع کریں گے. دیکھیں کہ ہماری زندگیاں کیسے بدل جاتی ہیں اللہ تعالیٰ کی رحمت کی بارش کیسے ہم پر ہوتی ہے. یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے یہ اللہ کی نوازش ہے جو اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ساری باتیں ہم کو بتا دی. عمل کرنے کی ذمہ داری ہماری ہے. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ جتنے بیٹھے ہیں اللہ تعالیٰ سب کو عمل کی توفیق عنایت فرمائے. اے الہ العالمین عالم اسلام کے مسلمانوں پر رحم فرما. یا اللہ غزہ اور فلسطین کے مسلمانوں پر رحم فرما. یا اللہ ظالموں کو ان کی سزا دے. یا اللہ جو لوگ ظالم ہیں اسلام اور مسلمانوں سے دشمنی کا کھلا اظہار کر رہے ہیں یا اللہ ان کے ساتھ ویسے کر جیسے گزشتہ عاد و ثمود کے ساتھ تو نے کیا. یا اللہ تو ہر چیز پر قادر ہے. عالم اسلام کے مسلمانوں کی مدد فرما. یا اللہ اس محفل میں اس مجلس میں اس مسجد میں جتنے بیمار ہیں یا اللہ انہیں شفائے کلی عطا فرما شفائے عاجلہ عطا فرما. یا اللہ جو قرض دار ہیں ان کی قرضوں کی ادائیگی کا ذریعہ فرما دے. یا اللہ جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرما. یا اللہ جو بغیر جاب کے ہیں یا اللہ انہیں اچھے جاب عطا فرما. جن کے رشتے نہیں ہوئے ہیں یا اللہ ان کے اچھے رشتے عطا فرما. یا اللہ ہم میں جو لوگ دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما دے ان کی خبروں کو نور سے بھر دے. آمین. صدق اللہ العلی العظیم ونفعنی ویاکم بالآیات والذکر الحکیم انہ تعالی جواد ملک کریم والرؤوف الرحیم.